क्या आपने इतनी बड़ी जेसीबी मशीन देखी है कि उसके पास खड़ा इंसान चींटी जैसा लगे? ये है कोमात्सु पीसी 8000, दुनिया की सबसे बड़ी खुदाई मशीनों में से एक। इसका वजन 750 टन से भी ज्यादा है। इसका बकेट 42 क्यूबिक मीटर यानी 42,000 लीटर सामग्री उठाने की क्षमता रखता है। इस विशालकाय मशीन में 2 डीजल इंजन लगे हैं जिनकी कुल ताकत 4020 हॉर्स पावर है। कोमात्सु पीसी 8000 मुख्य रूप से खनन उद्योग में भारी सामग्री निकालने के लिए उपयोग की जाती है। इसकी कीमत करीब $10 मिलियन यानी 80 करोड़ रुपए है।